नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मेरे भाई, आज हम बात करेंगे बिग बैश लीग के 8th मैच के बारे में, जो कि सिडनी सिक्सर्स और होबार्ट ह्यूरिकेन्स के बीच में खेला जाएगा। तो इस मैच में क्या रहने वाला है, टीम न्यूज़, पिच रिपोर्ट क्या कहता है, हेड टू हेड चांस, ड्रीम 11 रिपोर्ट और टीम चांस ऑफ विनिंग क्या है मेरे भाई। तो वीडियो को आखिरी तक देख लीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमें टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया, टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और इस मैच में रिलेटेड कोई डाउट होता है तो ये हमारा नंबर शो हो रहा है, इस पर आप मैसेज कर सकते हैं मेरे भाई। ये जो मैच होगा 11 दिसंबर को होगा 1:45 PM पे। और वेन्यू की बात करें, सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में ये मैच होने वाला है। तो इस क्रिकेट ग्राउंड में मेरे भाई जो भी टीम टॉस जीतेगी वो बैट फर्स्ट करना चाहेगी, क्योंकि आखिरी के 4 मैच में यही कुछ हुआ है, ठीक है। वही बात करें सिडनी सिक्सर्स की टीम न्यूज़ की, तो मेरे भाई सिडनी सिक्सर्स पिछले गेम में मेलबर्न स्टार्स को बहुत बुरी तरह से हरा के आ रही है। वहीं जॉस फिलिपी, मोजिस हेनरिक्स और स्टीव ओकैफे, ये 3 प्लेयर ऐसे होते सकते हैं मेरे भाई जो सिडनी सिक्सर्स को के लिए की फैक्टर साबित हो सकते हैं। वहीं सिडनी सिक्सर्स की बात करें तो सिडनी सिक्सर्स पिछले 3 मैचों में 2 गेम मेरे भाई बैक टू बैक जीत के आ रही है, सॉरी। और लास्ट 5 मैच की बात करें तो लास्ट 5 मैच में पाँचों विन होके आ रही है, ठीक है। वहीं होबार्ट ह्यूरिकेन्स की टीम न्यूज़ की बात करें तो टॉम लॉम्बे, ये मेरे भाई एक ही ऐसे प्लेयर हैं जो हॉबर्ट के लिए मेरे भाई साइन हुए हैं इस साल। वहीं मैथ्यू वेड, पीटर हैंड्सकॉम्ब और टॉम रोगर्स, ये मेरे भाई 3 ऐसे की फैक्टर हो सकते हैं जो हॉबर्ट के लिए बहुत ज़्यादा की फैक्टर मेरे भाई जीत में बहुत अहम भूमिका निभा सकते हैं, ठीक है। वहीं हॉबर्ट की बात करें तो हॉबर्ट पिछले 5 मैच में एक ही जीत के साथ आ रही है और 4 लॉस के साथ आ रही है, ठीक है। तो इनका परफॉर्मेंस कुछ अच्छा है नहीं पिछले सीजन के लास्ट 2-3 मैच से। वहीं पिच एनालिसिस की बात करें तो इस पिच पे टोटल 44 मैच खेले गए हैं। फर्स्ट बैट करने वाली टीम 20 बार, सेकंड बैट करने वाली टीम 23 बार जीती है। वहीं टाई मैच की बात करें, एक मैच टाई रहा है। एवरेज फर्स्ट बैट का स्कोर मेरे भाई 157 है। और इस ग्राउंड पे मेरे भाई स्पिनर्स का बहुत ज़्यादा बढ़िया बोलबाला रहने वाला है। और पिछले 4 गेम में बात करें तो जो टीम टॉस जीती है वह बैट फर्स्ट करना चाहिए। और 3 गेम बैट फर्स्ट करने वाली टीम जीती है मेरे भाई, ठीक है। वही बात करें, सबसे पहले तो आज का मैच देख लीजिएगा, नीचे में लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है मेरे भाई, ठीक है। टेलीग्राम पे फॉलो हमें ज़रूर कर लीजिएगा। वही टीम फॉर्म की बात करें लास्ट 5 मैच में तो सिक्सर्स की 5 आउट ऑफ 5 है मेरे भाई, 5 में से 5 मैच जीत के आ रही है। वहीं हॉबर्ट ह्यूरिकेन्स की बात करें 3 लॉस और 2 विन के साथ आ रही है, ठीक है। वहीं हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो मैच दोनों टीम के बीच में 15 खेले गए हैं। सिक्सर्स ने 6 बार, हॉबर्ट ने मेरे भाई 8 बार जीता है। और नॉट रिजल्ट की बात करें, एक मैच नॉट रिजल्ट रहा है। वहीं ड्रीम 11 टीम की बात करें तो ड्रीम 11 में मैंने जॉस फिलिपी, मैथ्यू वेड, जेम्स वाइन्स, पीटर हैंड्सकॉम्ब, ट्रिम डेविड, डार्सी शॉट, मार्कस हेनरिक्यूज, क्रिस जॉर्डन, बोलैंड, स्टीव ओकैफे और टॉम करन, ये मेरे भाई ड्रीम 11 टीम है। बाकी कोई भी अगर चेंज होता है, कोई भी अपडेट होता है या कोई डाउट होता है आपको, तो इस नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। और टेलीग्राम पे हमें फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और मेरे भाई अगर इस मैच में जीतने की बात करें, टीम चांस ऑफ विनिंग की बात करें तो सिडनी सिक्सर्स का 56% चांस है जीतने का। वहीं हॉबर्ट की बात करें 44% चांस है जीतने का। और मेरे भाई सिक्सर्स इस मैच में फेवरेट रहने वाला है जीतने के लिए, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मेरे भाई अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा।